अगर आप कफ रोगी हैं, कफ रोगी की सबसे मेन निशानी क्या होती है कि उनके पेट में आव बनती है। उनके पेट में आव बनती है, जो म्यूकस होता है, जो टॉयलेट होता है, उसमें चिकना-चिकनापन ज़्यादा रहता है। बार-बार उनको सर्दी होती है, कफ आता है, नाक बहती है उनकी, आँखों की रोशनी कम होने लगती है, कानों में कम सुनाई देता है, बाल सफ़ेद होने लगते हैं, बाल टूटने लगते हैं, पूरी बॉडी में स्टिफनेस होती है। अगर ये सब सिम्पटम्स आपको हो रहे हैं, तो आप कफ रोगी हैं। ऐसी कंडीशन में आप गर्म चीज़ें खाएँ, गर्म खाना खाएँ, ठंडी तासीर वाली चीज़ें ना खाएँ और रात को खाना ज़रूर खाएँ। सुबह नहा-मुँह 3 गिलास पानी पिएँ और हर 1 महीने में से लेके 3 महीने के बीच में एक बार हिजामा कराएँ। देखेंगे आपका जो कफ रोग है, वो बिल्कुल सही हो जाएगा और आपकी परेशानी बिल्कुल खत्म हो जाएगी।